यार सुनो तो सही। बुखार, खांसी, जुकाम से परेशान हो? आराम पाने के लिए कुछ आसान तरीके बताते हैं। सबसे पहले पानी खूब पियो। पानी, हर्बल चाय या गर्मा गर्म सूप पियो। ये आपके शरीर से गंदगी बाहर निकालता है और गले को नर्म रखता है। अब आराम बहुत जरूरी है। अपने शरीर को आराम करने का पूरा समय दो। खूब नींद लो। बीमारी से लड़ने का सबसे अच्छा तरीका यही है। अगर बुखार है तो माथे पर ठंडा कपड़ा रखो और पैरासिटामोल जैसी दवाई लो, लेकिन हमेशा दवाई के ऊपर लिखे तरीके से ही लो। खांसी नहीं रुक रही, एक चम्मच शहद लो या गुनगुने नमक के पानी से गरारे करो, गले को आराम मिलेगा। गर्म पानी से नहाने से भी बंद नाक खुल सकती है। और हाँ, अच्छा खाना बहुत जरूरी है। फल, सब्जियां और घर का बना सूप आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा सकती है। याद रखना, अगर तकलीफ ज्यादा हो तो डॉक्टर को दिखाओ। अपना ध्यान रखो और जल्दी ठीक हो जाओ।